Yeah, by the way, wishing you a very happy new year, both of you, Suryansh and Mukesh. I hope you do grow and evolve rapidly in this upcoming year. Okay. Hi, Akrash. Good afternoon. Good afternoon, sir. Sorry for being late. Yeah, that's okay. All right, so I'll just quickly rush through the things which you have done in the last class, and then I can tell you something new. So we have discussed something in terms of the cellular. I think we are meeting after a long time. It has been like roughly 10 days, I guess. So yeah, so that is something we have seen in the last class. We have talked about the cellular respiration. हमने बात किया था कि कैसे आप glucose को use करके आप यहाँ पे basically आपका pyruvate बनाते हो. Right, during the glycolysis that will be happening in the cytoplasm. ये हमने discuss किया था. Then we have discussed that एक बार pyruvate बना, उसके बाद क्या होगा? If your cell does have a presence of oxygen, then you can find it will enter into aerobic respiration. अगर आपको oxygen present है, then it will have the aerobic respiration will happen. But अगर आपको oxygen वहाँ पे present नहीं है cell के अंदर, then you will find anaerobic respiration will takes place, which will have two parts. Alcoholic fermentation and lactic acid fermentation. तो ये दो इवेंट्स आपके होते हैं in your anaerobic respiration के अंदर, right? Now we have discussed this that alcoholic fermentation takes place in your yeast and bacteria. आपके fungi और bacteria के अंदर आपको ये होते हुए आपको मिल जाएगा, right? जहाँ पे आपका pyruvate convert किया जाता है into ethanol, and when this is happening, you find a molecule of CO2 is getting released. That is something we have discussed, right? Then we have also seen कि इसका commercial importance क्या होता है. बेकिंग इंडस्ट्री में इसको काफी ज्यादा यूज किया जाता है इस प्रोसेस को. इवन टू क्रिएट सम काइंड ऑफ अल्कोहलिक ड्रिंक्स यू यूज दिस प्रोसेस. सो दैट इज समथिंग आल्सो वी हैव सीन दैट फर्मेंटेशन हमने देखा था. देन वी हैव आल्सो सीन द लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन जहां पे आपका क्या होगा यू विल फाइंड अ लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन इज सीन. नाउ दिस कैन बी सीन हैपनिंग इन योर मसल्स. आपके जो स्केलेटल मसल्स आपके होते हैं उनके अंदर आपके होते मिल सकता है अगर आप वर्कआउट कर रहे हो. अगर आप एक्सटेंसिवली वर्कआउट कर रहे हो अगर आपके मसल्स के अंदर ऑक्सीजन की कमी होती है देन यू विल फाइंड लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन कैन बी सीन. दैट इज अ रीजन ऑफ गिविंग यू क्रैम्प्स. इसकी वजह से आपको क्रैम्प्स मिलते हैं देखते हुए मसल्स के अंदर. सो दैट इज वन थिंग यू कैन ऑब्जर्व, राइट? इवन सम बैक्टीरिया आर आल्सो नोन टू क्रिएट दिस लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन व्हिच इज यूज्ड फॉर द कमर्शियल पर्पसेस या आपका दही या योगर्ट बनाने के लिए उसे यूज किया जाता है. देन वी हैव सीन द एरोबिक रेस्पिरेशन. अगर ऑक्सीजन है तो क्या होगा? Then you will find pyruvate enters the mitochondria and then two events can happen. एक आपका यहाँ पे रहेगा Krebs cycle, एक आपका यहाँ पे होगा oxidative phosphorylation. जब ये दोनों events आपके वहाँ पे होते हैं तो ultimately आपको क्या मिलेगा? You will find a huge amount of ATP is getting formed. So please remember one thing very clearly. Whenever the aerobic respiration will takes place, you will find a huge chunk of ATPs are getting formed. A large amount of ATPs are getting formed. So that is what happens over there. तो ये हम पिछले क्लास में ये सब हम डिस्कस कर चुके. वी हैव सीन ऑल दोस थिंग्स ओवर हियर. आई थिंक दिस समथिंग आई हैव आल्सो शेयर्ड विद यू. नाउ वी विल ट्राई टू सी द इवेंट ऑफ ब्रीदिंग. हाउ द ब्रीदिंग टेक्स प्लेस. व्हाट आर द रेस्पिरेटरी ऑर्गन इनसाइड द ह्यूमन बॉडी. ठीक है, तो उसको हम देखेंगे यहाँ पे. सो बेसिकली वी विल ट्राई टू टॉक अबाउट द लंग्स एंड हाउ ऑल दोस लंग्स एंड हाउ द लंग्स आर गोइंग टू वर्क एंड कैसे आप ब्रीदिंग कर पाते हो. सो दैट इज समथिंग वी विल ट्राई टू डिस्कस राइट नाउ. सो लेट मी जस्ट जंप ओवर हियर to another slide. All right, so here we are. Now before starting with the human respiratory system, just let me tell you a few things. Now when we discuss the respiratory organ, so you will find some animals are tend to have an entire body surface for respiration. Agar main baat karta hu mere sponges ki, slint rata, flatworms, so ye basically aapke aquatic hote hain. And they have their entire body surface through which they will do the respiration. इनके like body surface के through ही आपका यहाँ पे exchange of gases आपका यहाँ पे हो जाता है. एक और बात आप यहाँ पे याद रखती है. I can give you one more example in this that ये तो हमने देखा ये सारे aquatic आपके यहाँ पे हो गए. You have one more example like your earthworm. If you remember this, you also have your something like your earthworm. Now earthworm is someone who is also going to like do the exchange of gases via the skin. So इसके अंदर भी आपका exchange of gases आपका via होगा आपके यहाँ पे skin के through. तो स्किन के थ्रू अर्थफॉर्म के अंदर भी आपका एक्सचेंज ऑफ गैसेस आपको होते हुए आपको वहां पे मिल जाएगा. सो अगेन दैट इज आल्सो वन ऑफ द एग्जांपल जहां पे बॉडी सरफेस के थ्रू आपको एक्सचेंज ऑफ गैसेस. आई कैन नॉट से द सेम थिंग. सो नाउ इंसेक्ट्स विल हैव अ डिफरेंट काइंड ऑफ लाइक ऑर्गन्स इन देम. अगर मैं इंसेक्ट्स की बात करता हूँ, लेट्स टॉक अबाउट ग्रास हॉपर, राइट, और कॉकरोच और योर लोकस्ट. अगर मैं किसी भी इंसेक्ट की बात करता हूँ, सो दे विल हैव द ट्राइकल ट्यूब्स. दे विल हैव द ट्राइकल ट्यूब्स. सो दे हैव अ different kind of system, you call them as a tracheal tubes.
राइट स्किन आपको मिलेगा आपके अर्थवॉर्म के अंदर, आपके एम्फीबियन के अंदर भी आपको स्किन मिलता है जिसके थ्रू आप एक्सचेंज ऑफ गैसेस आप कर सकते हो. ओके यहाँ पे इंसेक्ट हो गए, सेंटीपीड, मिलीपीड, इवन स्पाइडर, दे आर ऑल गोइंग टू हैव द ट्राइकेल ट्यूब्स जिनके थ्रू आपका एक्सचेंज ऑफ गैसेस आप वहां पे हो जाता है. नाउ व्हेन वी डिस्कस समथिंग लाइक अ मच मोर लार्जर एडवांस एनिमल, अगर मैं बात करता हूँ मेरे फिश के बारे में, सो यू हैव द गिल्स. सो व्हेन यू डिस्कस समथिंग लाइक अ फिश, यू हैव गिल्स ओवर देयर, राइट. आपने फिश ले लिया, आपने अपने प्रॉन्स ले लिए, क्रैब ले लिया, क्रैब, प्रॉन्स, फिश, टैडपोल, दैट्स अ बेबी फ्रॉग और अ लार्वल स्टेज ऑफ फ्रॉग, दे ऑल आर गोइंग टू हैव द गिल्स. सो दे विल हैव द गिल्स फॉर द एक्सचेंज ऑफ गैसेस. और अगर मैं एडवांस वर्टिब्रेट्स की बात करता हूँ, देन यू विल हैव योर लंग्स. बर्ड्स हो गए, रेप्टाइल्स हो गए, इवन एम्फीबियंस हो गए आपके मैमल्स, दे आर ऑल गोइंग टू हैव द लंग्स. सो व्हाई लंग्स? दे आर गोइंग टू डू द एक्सचेंज ऑफ गैसेस, दैट इज दे आर गोइंग टू बी द मेन ऑर्गन ओवर हियर. अब यहाँ पे आप एक चीज प्लीज याद रखना, the amount of dissolved oxygen in water is quite less. Yaad rakhna, dissolved oxygen jo aapka rehta hai aapke water ke andar is actually quite less compared to oxygen in air. ये बात आप हमेशा याद रखिएगा कि dissolved oxygen जो आपका होता है पानी के अंदर, ये आपका काफी कम होता है compared to oxygen present in the air. अब क्योंकि आपका dissolved oxygen पानी के अंदर काफी कम होता है, इसलिए कहा भी आप notice करना, the fish has to have a rapid rate of breathing. ये काफी rapidly breathe कर रहे होते हैं fish पानी के अंदर, या जो भी aquatic animal होता है वो काफी rapidly breathe कर रहा होता है ताकि वो ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन को लाइक पकड़ सके या उसे लाइक कैप्चर कर सके. इतना डिसॉल्व ऑक्सीजन इन वाटर इज गोइंग टू बी क्वाइट लेस कंपेयर टू द एयर, एंड दैट इज व्हाई द रेट ऑफ ब्रीदिंग इन फिशेस इज गोइंग टू बी मच मोर हायर. तो ये बात भी रखना, द रेट ऑफ ब्रीदिंग इन फिश इज गोइंग टू बी मच मोर हायर. सो रेट ऑफ ब्रीदिंग इज मच हायर, ठीक है, इन फिशेस. सो दैट इज वन थिंग यू कैन रिमेंबर ओवर हिम, ये चीज आपको यहाँ पे याद रखनी है. नाउ लेट्स टॉक अबाउट माय ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम. सो यू हैव योर लंग्स एंड लेट्स टॉक अबाउट देम कि लंग्स क्या होते हैं, क्या करते हैं, व्हाट दे आर नोन फॉर, राइट. सो यू विल हैव अ रेस्पिरेटरी सिस्टम इज गोइंग टू इंक्लूड नंबर ऑफ थिंग्स. इट स्टार्ट फ्रॉम द नोज, सो यू विल हैव द नोज, देन यू हैव द फेरिंग्स, देन यू हैव द लैरिंग्स. लैरिंग्स इज नथिंग बट माय वॉइस बॉक्स. याद रखना, लैरिंग्स इज गोइंग टू बी द वॉइस बॉक्स, ये आपका वोकल कॉर्ड होता है. सो लैरिंग्स is going to be a vocal cord. यहां से ही आपकी आवाज निकलती है. So larynx is going to be a vocal cord, or I can also call them as a voice box. Can also call it as a voice box, right? Then you have the trachea. Trachea is nothing but my windpipe. So trachea is another name for your windpipe, जिसके through आपका air अंदर तक जाएगा. And then वहां से फिर आपका आते हैं यहाँ पे bronchi, bronchioles, alveoli, and the lungs, right? So this is what you find in the respiratory system. These are the things you get to see, right? तो इसके थ्रू ही आपका जो ऑक्सीजन होता है वो आपके लंग्स तक पहुंचता है. बाय दिस ओनली यू विल फाइंड द ऑक्सीजन इज गेटिंग इनटू द लंग्स एंड देन द CO2 इज आल्सो थ्रोन आउट बाय दिस पर्टिकुलर पाथवे. तो इसको हम थोड़ा और समझते हैं यहाँ पे. सो दीज आर द पार्ट्स ऑफ माय रेस्पिरेटरी सिस्टम. इनको थोड़ा हम यहाँ पे डिटेल में समझते हैं. सो व्हेन आई टॉक अबाउट रेस्पिरेटरी सिस्टम, यू हैव द टू पार्ट्स. यू हैव अ कंडक्टिंग पार्ट एंड यू हैव अ एक्सचेंज पार्ट. अब कंडक्टिंग पार्ट वो होता है जिसका काम होता है कि आपके बाहर जो ऑक्सीजन है एटमोसफेयर के अंदर उसे लेके आना लंग्स तक. आपका बाहर जो भी ऑक्सीजन है आपके एटमॉस्फेयर के अंदर उसको लंग्स तक लेने का काम होता है आपके मेरे यहाँ पे कंडक्टिंग पार्ट का. एक्सचेंज पार्ट का काम क्या होता है? एक्सचेंज पार्ट का काम यहाँ पे होता है कि यहाँ पे आपका गैसेस एक्सचेंज किया जाएगा. सो प्लीज अंडरस्टैंड दिस थिंग वेरी क्लियरली. कंडक्टिंग पार्ट का काम होता है कि आपके ऑक्सीजन को लेके आता है लंग्स तक, और लंग्स के अंदर जब आप एक्सचेंज कर रहे हो गैसेस को, मतलब ऑक्सीजन को आप ले रहे हो, CO2 को आप रिलीज कर रहे हो, दैट इज हैपनिंग इन द एक्सचेंज पार्ट. सो एक्सचेंज पार्ट जो आपका यहाँ पे रहता है, दैट इज एक्चुअली गोइंग टू द एल्वियोलाई. That is the alveoli, और alveoli के अंदर आपको मिलेगा आपका एक्सचेंज होते हुए. बाकी जितना भी आपका एरिया होता है, that is going to be the conducting part. That area is going to be called as my conducting part. So let's try to see this thing. See, conducting part, it transports the atmospheric air into the alveoli, right? It clears air from the foreign particle. It humidifies and brings the air into the body temperature. So this is what conducting part is known for. ये आपके air को alveoli तक लेके आता है,
उसके साथ साथ दो चीजें आप और यहाँ पे याद रख सकते हो. फर्स्ट थिंग, अज्यूम दैट अगर आपके एयर के अंदर कोई डस्ट पार्टिकल है, अगर आपके एयर के अंदर कोई डस्ट पार्टिकल है, तो उस डस्ट पार्टिकल को आप फिल्टर करोगे, उस डस्ट पार्टिकल को आप ट्रैप करोगे, एंड दैट इज समथिंग डन बाय माय कंडक्टिंग पार्ट. उसके साथ साथ कंडक्टिंग पार्ट का एक और काम होता है, ये आपके एयर को एक नॉर्मल टेम्परेचर पे लाता है, लाइक कंपेयर टू योर बॉडी टेम्परेचर. तो जो भी आपका बाहर का एयर अगर टेम्परेचर का थोड़ा कम भी हुआ ना, जैसे आजकल ठंडी का मौसम चल रहा है तो बाहर का एयर का टेम्परेचर थोड़ा सा कम रहता है, बट जब आप उसे इनहेल करते हो, आपका कंडक्टिंग पार्ट क्या करेगा, एक्सक्यूज मी, इट विल ब्रिंग इट बैक डाउन टू योर नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर. इट विल ब्रिंग इट बैक डाउन टू योर नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर. तो ये काम मेरे यहाँ पे कंडक्टिंग पार्ट मेरे यहाँ पे करता है. सो याद रखना, कंडक्टिंग पार्ट के ये तीन मेरे यहाँ पे काम होते हैं. एंड लेट्स सी व्हाट आर द रीजंस ऑफ माय कंडक्टिंग पार्ट. सो यू हैव अ नोज, फेरिंग्स, लैरिंग्स, ट्राइकिया, ब्रोंकाय एंड योर ब्रोंकियोल्स. So these all are my conducting part of my respiratory system. और जो exchange part मेरा यहाँ पर, that is only going to be the alveoli. वहाँ पे हम mention क्या है यहाँ पे? So exchange part में कहते हैं, it is the actual site जहाँ पे आपका O2 and CO2 का diffusion होता है. This is the actual site where you will find there is a diffusion of O2 and CO2 taking place between the blood and the atmospheric air. Between the blood and the atmospheric air. These are my alveoli. इनको हम बोलते हैं यहाँ पे as alveoli. These have been called as your alveoli. तो ये चीज आपके यहाँ पे याद रखनी है. सो यू हैव अ कंडक्टिंग पार्ट एंड यू हैव द एक्सचेंज पार्ट. सो दिस शुड बी क्लियर टू ऑल ऑफ यू. ठीक है, सो याद रखना, कंडक्टिंग पार्ट इट्स ब्रिंगिंग द एयर इनसाइड द लंग्स, बट उसके साथ साथ ये आपके फॉरेन पार्टिकल को भी ट्रैप कर रहा है एंड ऑल्सो ब्रिंगिंग द टेम्परेचर बैक टू नॉर्मल. आई गिव यू वन एग्जांपल ओवर हियर. अगर आप में से किसी को सर्दी होती है, इफ एनी वन ऑफ यू सफर्स विद कोल्ड एंड कफ, या जनरली अगर आपको कोल्ड होता है, आपको भी नोटिस करना, द नोज विल हैव अ ह्यूज अमाउंट ऑफ म्यूकस. Or a nasal passage will have a good amount of mucus. The whole idea of having mucus is that it can trap some dust particles from the air. It can trap some dust particle. It can trap some pathogens or microbes which are getting inside the nose via the like from the air. So, ये बात समझिए कि आपका जो mucus बनता है, उसका काम ही ये होता है. और ये mucus का secretion काफी बढ़ जाता है when you have a cold and cough, right? इसका काम होता है कि foreign particle को trap करो और उन्हें lungs तक जाने ना दो. जितना आप लंग्स तक अवॉइड करोगे इनको जाने से, उतना ही आपके लिए बेटर रहेगा. ओके, तो ये बात आप याद रखना, दैट इज हैविंग अ म्यूकस इज अ वेरी गुड थिंग. एंड जब आपको कोल्ड एंड कफ होगा, तो आपका म्यूकस का लेवल आपको वहां पे बढ़ जाएगा. ठीक है, सो आई होप दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. आई होप यहां तक सारी चीज आपको समझ आ रही है. इज दिस थिंग क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस सर. थैंक यू सो मच. ऑलराइट, नाउ Let's see something else. Now let's talk about my lungs. So now we have let's talk about the lungs. आपके lungs क्या है, क्या कर रहे हैं, and what they're known for. So lungs are going to be like, you have like two lungs. You have a right lung and a left lung. Please understand, lungs are being protected by rib cage. So यहाँ पे mention ये, but यहाँ पे लिख दूँगा यहाँ पे that lungs are getting the protection from them. They are being protected. They are being protected by rib cage. So basically, ribs are going to protect the lungs. Basically, अगर देखा जाए तो आपके like कई सारे organs होते हैं जिसको rib cage आपका protect करता है. So rib cage का काम होता है, आपके जो ribs होते हैं, they are known to protect the lungs over here. It's not only lungs which they protect. You also find your heart is also getting the protection from the rib cage. Even kidneys are getting protected from the rib cage by the rib cage. And partially, आपका lungs भी आपके liver भी आपका protect किया जाता है from the rib cage. So ribs basically cover करते हैं आपका in the thoracic cavity. So याद रखना, lungs are been seen in the thoracic chamber. So thoracic मतलब आपका chest cavity. In a simple words, thoracic means your chest cavity. और उसके अंदर आपके lungs आपको मिलते हैं, and they are been protected by the rib cage. And याद रखना, you have many organs which are getting the protection from the rib cage. Okay? And it rests on the diaphragm. So diaphragm यहाँ पे क्या है? So समझो, मेरे यहाँ पे lungs हैं. अब lungs के exact नीचे you will have a long muscle. You will have a big muscular tissue over here. Or I would say a big muscle can be seen underneath the lungs. तो लंग्स के बिल्कुल नीचे आपको एक काफी वेल डिफाइंड आपको एक मस्कुलर स्ट्रक्चर आपको मिलता है यहाँ पे देखने के लिए. एंड दिस मस्कुलर स्ट्रक्चर राइट अंडरनीथ द लंग्स इज कॉल्ड एज माय डायफ्राम. इसको हम बोलते हैं यहाँ पे एज अ डायफ्राम. दिस ओवर हियर इज गोइंग टू बी कॉल्ड एज माय डायफ्राम. ओके, क्या करता है ये, वी कैन हैव अ लुक एट इट लेटर. Now lungs has three lobes. Lungs में आपको तीन लोब आपको मिलेंगे यहाँ पे. Right lung will have three lobes. You can see over here you have three chambers, like three divisions, three lobes. And left lung will have the two lobes.
अगर आप ऑब्जर्व करते हो देन द लेफ्ट लंग इज गोइंग टू बी स्लाइटली स्मॉलर देन द राइट लंग. लेफ्ट लंग आपका थोड़ा छोटा होगा राइट लंग से, एंड द रीजन इज गोइंग टू बी इट विल हैव अ नॉच एंड दैट नॉच इज कॉल्ड एज माय कार्डियक नॉच. यहां पे आपको एक रीजन मिलता है और उस रीजन को हम यहां पे बोलते हैं यहां पे एज दिस रीजन ओवर हियर इज कॉल्ड एज माय कार्डियक नॉच. सो यू हैव अ प्रेजेंस ऑफ अ कार्डियक नॉच. ये जो कार्डियक नॉच बेटा आपका यहाँ पे होता है, दिस कार्डियक नॉच के अंदर आपको मिलता है आपका हार्ट. तो ये बात भी आपको यहाँ पे रखनी है कि कार्डियक नॉच जो आपको यहाँ मिलेगा दिस विल बी हैविंग द हार्ट ओवर हियर. दिस विल बी हैविंग द हार्ट. सो यहाँ पे आपका हार्ट प्लेस किया जाता है. सो इसलिए याद रखना कि इवोल्यूशन ने आपके लेफ्ट लंग को थोड़ा सा छोटा बनाया बिकॉज उस लोकेशन पे आप अपने हार्ट को रखते हो. ओके, नाउ ईच लंग इज कवर्ड बाय अ डबल मेम्ब्रेन लेयर, दैट्स माय प्लूरा. So याद रखना लंग्स विल हैव अ डबल मेम्ब्रेन कवरिंग, जिसे हम कहते हैं यहाँ पे एज अ प्लूरा. इट विल हैव अ आउटर लेयर एंड यू हैव अ इनर लेयर. सो इतना याद रख लेना दैट यू हैव अ डबल मेम्ब्रेन कवरिंग ऑफ द लंग्स. यू शुड नो दिस थिंग वेरी क्लियरली. और उस डबल मेम्ब्रेन कवरिंग को हम बोलते हैं यहाँ पे एज अ प्लूरा, राइट. यू विल हैव अ आउटर प्लूरा एंड यू हैव अ इनर प्लूरा, या जिसे हम कह सकते हैं एज अ आउटर पैराइटल प्लूरा और इनर वेसिरल प्लूरा. बट आप इस लेवल पे इतना रखना यू हैव अ डबल मेम्ब्रेन कवरिंग ऑफ द लंग्स. सो दैट शुड बी इनफ फॉर यू. ओके, नाउ After that, so we have seen already this thing कि आपके ये जो फ्लो चार्ट है ये आपको बता रहे कि आपके एयर कैसे पास होता है. सो जब आपका एयर पास होता है तो कौन से एरिया से पास होकर आपके लंग्स तक पहुंच रहा है. सो फर्स्ट यू विल हैव द नॉस्ट्रिल, नेजल कैविटी, देन फेरिंग्स, देन लैरिंग्स. लैरिंग्स याद रखना दैट्स योर वॉइस बॉक्स, यहाँ से ही आपकी आवाज आ रही होती है. देन यू हैव अ ट्राइकिया, ब्रोंकस, ब्रोंकियोल्स एंड देन एल्वियोलाई, राइट. एल्वियोलाई से आपका जो ऑक्सीजन होगा वो आपके ब्लड में भेजा जाएगा और ब्लड से आपका CO2 आप वापस लेके आओगे इनटू द एल्वियोलाई, ठीक है. और उसी तरीके से आप वापस से आपका CO2 आपका कैसे बाहर निकलता है वही सेम पाथवे से आपका बाहर निकलेगा. फ्रॉम योर एल्वियोलाई टू ब्रोंकियोल्स, देन ब्रोंकस, ट्राइकिया, लैरिंग्स, फेरिंग्स, नेजल कैविटी एंड द नॉस्ट्रिल, ठीक है. याद रखना नॉस्ट्रिल से लेके ब्रोंकियोल्स तक इज माय कंडक्टिंग पार्ट, एल्वियोलाई is going to be my exchange part. So that should be clear to all of you. Aur aap picture mein yahan pe dekh sakte ho, you can see the lungs over here, you can see the diaphragm and this is my nasal passage and you can see the complete system can be seen over here. Right? Now, the pharynx. Ab hum jab pharynx ki baat karte hain, pharynx is a common passage for my both air and food. So aap dekhte ho ki after your nostril you will have the pharynx. So nasal cavity ke baad aap yahan pe pharynx aata hai. To pharynx common pathway aapka food aur aapke air ke liye. Theek hai? The posterior end has a two opening called gullet and the glottis. अब मैं आपको थोड़ा सा explain करता हूँ यहाँ पे. Let me just try to explain this. See, what will happen when you observe the your after the pharynx, you will have a small structure. You'll have a small structure in the respiratory tract, right? And that structure over here is called as my glottis. So समझे मेरा एक structure यहाँ पे जो है मेरा यहाँ पे, इसको मैं बोलूँगा यहाँ पे as a glottis. ओके, अब ग्लॉटिस यहाँ पे करता क्या है? ग्लॉटिस यहाँ पे लाइक व्हाट इज ग्लॉटिस गोइंग टू बी नोन फॉर? ग्लॉटिस के बिल्कुल नीचे या आई वुड से ग्लॉटिस के बिल्कुल जोड़ के आपको यहाँ पे एक और स्ट्रक्चर आपको मिलेगा यहाँ पे, दैट इज अ वेल नोन स्ट्रक्चर, दैट इज माय लैरिंक्स. सो ग्लॉटिस के नीचे आपको मिलता है यहाँ पे आपका लैरिंक्स. सो होता क्या है यहाँ पे कि जब आप खाना खा रहे होते हो, जब आप कुछ खा रहे होते हो तो वो टाइम पे क्या करना होता है, आपको ग्लॉटिस को करना पड़ता है बंद. सो ग्लॉटिस इज अ पाथवे जिसके थ्रू आपका एयर अंदर आता है, राइट. सो फेरिंग्स के बाद यू विल हैव अ स्मॉल रीजन ऑफ अ ग्लॉटिस एंड देन वहां से लैरिंग्स एंड देन आपका एयर ट्राइकिया के थ्रू आपका आ जाएगा लंग्स के अंदर. अब ग्लॉटिस वाला जो आपका एरिया है दैट हैज टू बी क्लोज्ड, इसको आपको बंद करना होता है जब आप खाना खा रहे होते हो. सो ग्लॉटिस के ऊपर आपको एक मिलेगी कवरिंग यहाँ पे. सो ग्लॉटिस के ऊपर आपको एक यहाँ पे कार्टिलेजियस कवरिंग यहाँ पे मिल जाती है एंड दिस कार्टिलेजियस कवरिंग ओवर हियर इज कॉल्ड एज माय एपिग्लॉटिस. This is called as my epiglottis. So epiglottis जो बेटा आपका यहाँ पे होता है, epiglottis एक आपका cartilaginous covering होता है और ये क्या करता है, ये आपके glottis को बंद करता है. So it's like a flap like structure. और ये flap क्या करेगा, आपके glottis को बंद करेगा जब आप खाना खा रहे होते हो. तो जब आप खाना खा रहे होते हो ये चीज का ध्यान रखना जरूरी है कि आपका गलती से भी खाना आपका larynx तक ना पहुंचे, क्योंकि अगर वो larynx तक पहुंच गया glottis के थ्रू तो वो आपके trachea तक भी आ जाएगा. And if at all that happens, that's not good for you. कभी आप notice करना, शायद इसलिए इसलिए आपको बचपन से कहा जाता है बाय द एल्डर्स कि आपको खाना खाते समय बातें नहीं करनी है, क्योंकि वो टाइम पे, क्योंकि जब आप बात करो तो आपका एपिग्लॉटिस काम नहीं करेगा, तो वो आपका ओपन होता है. लेकिन जब आप खा रहे होते हो वो टाइम पे आपका ग्लॉटिस बंद हो जाता है, जब आप फूड को स्वैलो कर रहे होते हो. अगर आप दोनों चीजें अगर आप कर रहे हो तो काफी लाइकली चांस है कि आपका खाना ग्लॉटिस में जाएगा एंड सडनली आपको एक रिफ्लेक्स मिलेगा एंड यू विल स्टार्ट कॉफिंग ओवर देयर.
एंड दैट्स अ गुड थिंग. अगर कभी खाना यहाँ पे अटक जाए देन इट कैन बिकम फेटल. प्लीज ये बात याद रखना, अगर खाना यहाँ पे आ गया अटक गया इट इज अ मैटर ऑफ कंसर्न, इट कैन बिकम फेटल. ठीक है, याद रखना यू हैव अ ग्लॉटिस एंड एपिग्लॉटिस, याद रखना यहाँ पे एपिग्लॉटिस विल कवर द ग्लॉटिस ताकि खाना आपका अंदर ना जाए जब आप बातें कर रहे हो या सॉरी जब आप खाना खा रहे हो आपका खाना जाए तो ये उसे कवर करेगा. तो ये बात आप यहाँ पे याद रखना. ठीक है, सो लैरिंग्स इज अ कार्टिलेजियस बॉक्स विच हेल्प्स इन द साउंड प्रोडक्शन, जो हम देख चुके यहाँ पे. During swallowing, glottis is enclosed by the epiglottis. जब आप कुछ swallow कर लेते हो तो आपका glottis को cover करता है, मैंने आप epiglottis, right? To prevent the entry of food into the larynx, ताकि आपका खाना larynx के अंदर ना जाए, जो अभी हम यहाँ पे discuss कर लिया. Then you have the trachea. All bronchi and initial bronchioles are supported by an incomplete cartilaginous half ring. अब यहाँ पे एक चीज आपको बताना चाहूंगा मैं यहाँ पे. Assume करते हैं ये है मेरा यहाँ पे trachea. Let's say this is my trachea over here. This is my trachea. And now trachea will bifurcate into my bronchi. Trachea mela bifurcate karega. And we'll get inside the bronchi. We'll turn into the bronchi over here. So assume that this is my trachea. Which is your windpipe. Theek hai, ye aapka bifurcate karega and it will give rise to your bronchi. ठीक है, अब आपको यहाँ पे याद रखना है कि ये जो ब्रोंका एक बार यहाँ पे बना, जो आपके दो आपके यहाँ पे बाइफर्केशन आपके हुए, नाउ दिस ब्रोंका विल एंटर इनसाइड द लंग्स. नाउ दिस ब्रोंका विल एंटर इनसाइड द लंग्स. तो अब ये आपका लंग्स के अंदर एंटर करेंगे. सो अज्यूम करते हैं कि यहाँ पे मेरा एक यहाँ पे लंग्स का एक एरिया बनाता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे भी आपका लंग्स अंदर हुआ है अंदर के साइड पे. सो यहाँ वन लंग्स हुआ है, यहाँ वन लंग्स ऑन दैट साइड. सो नाउ याद रखना दिस पर्टिकुलर ब्रोंका विल एंटर इनसाइड द लंग्स. अब आपको यहाँ पे याद ये रखना है कि आपकी जो ट्रैकिया है, trachea will have the cartilaginous covering. It will have the incomplete cartilaginous covering will be seen on the trachea. So you have an incomplete cartilaginous ring can be seen surrounding the trachea. Same covering aapko even milega aapke bronchi ke andar. Same cartilaginous covering aapko even milte aapke bronchi ke andar bhi. Ab aapko yahan pe yaad hi rakhna hai ki trachea ke andar cartilaginous jo ring hai aapke yahan pe. So you have a cartilaginous ring. So you have a cartilaginous ring over here and that is an incomplete ring. Ye jo aapke ring hai yahan pe aapki, that is going to be the incomplete ring. Aur ye jo aapki yahan pe ring hoti hai, iska yaad rakhna iska kaam kya hota hai, it is going to protect the trachea from collapsing. Iska kaam hota hai dhyan rakhna ki aapka trachea collapse na kare. To ye baat aap dimag mein bithaiye, iska kaam yahan pe ye hota hai to avoid the collapsing of the trachea. So aapka trachea aapka yahan pe collapse nahi karega because of the presence of the cartilaginous ring. So this should be clear to all of you. ठीक है, so आपका trachea यहाँ पे collapse नहीं करता, या you have to ensure that my trachea does not collapse, and that is all happening क्योंकि मेरे पास यहाँ पे है मेरा यहाँ पे cartilaginous ring. क्या इतनी बात आपको यहाँ पे समझ आ रही है? Is this thing clear to all of you that why the cartilaginous ring is present over there? You can just give me a quick thumbs up if you are clear with this. Thank you. So that is what my cartilaginous ring is known for, is an incomplete ring, जिसका काम होता है ध्यान रखना कि आपका trachea collapse ना करे, right? वो उसी structure को वहाँ पे maintain रखें. अब question यहाँ पे ये है, I have a question for you, कि ये जो ring है आपकी, ये जो आपके सामने जो ring यहाँ पे है, ये incomplete क्यों है? Nature ने इसे complete ring क्यों नहीं दिया? Why don't your trachea and bronchi has a complete ring? मतलब ये incomplete, ये half लगा हुआ होता है, half ये side होगा, बाकी के half के side में ये like complete नहीं होता. So can anyone tell me why you have this incomplete cartilaginous ring? Why the nature hasn't given us the complete pura ring? Aapko kyun nahi mila? Anyone? Akrash, Suryansh, or anyone else? Can you tell me what can be the reason over here? Nothing. All right. I'll tell you one thing over here. I can give you the example. आपने देखा होगा people who are suffering with who suffer from asthma. इतना आपने नोटिस किया होगा कि जिन लोगों को अस्थमा होता है, आपने कभी नोटिस किया होगा, दे यूज अ नेबुलाइजर. वो लोग एक स्प्रे यूज करते हैं, वो एक इनहेलर यूज करते हैं, एंड जैसे कि वो इनहेलर यूज करते हैं उनको एक रिलीफ मिलता है. पीपल हु गेट अस्थमा अटैक, वो टाइम पे क्या होता है, दे यूज अ नेबुलाइजर. यू मस्ट हैव सीन दैट इन द मूवीज, लोगों यूज करते हुए, दे यूज दैट नेबुलाइजर एंड दे सडनली हैव अ सेंस ऑफ रिलीफ. उनको एकदम से लाइक ब्रेथलेसनेस जो उनको हो रही होती है, वो उनकी वहां से चली जाती है. अब ऐसा होता क्यों है? व्हाई यू सडनली हैव अ सेंस ऑफ रिलीफ आफ्टर टेकिंग द नेबुलाइजर?
सो जब आप नेबुलाइजर लेते हो, जब आप ऐसा वो लाइक इनहेलर यूज करते हो, तो क्या होगा, आपके जो ट्राइकिया होगा, आपके ब्रोंकाई होंगे, उनका जो डायमीटर होता है वो आपका बड़ा हो जाता है, उनका जो डायमीटर वहां पे होता है वो आपका बड़ा हो जाएगा। और उनका डायमीटर वहां पे बड़ा इसलिए हो पा रहा है क्योंकि यू हैव अ इनकम्प्लीट कार्टिलेजियस रिंग। अगर आपकी कार्टिलेजियस रिंग पूरी कंप्लीट हो जाती ना वहां पे, तो शायद स्पेस नहीं मिलता, शायद आपको एरिया नहीं मिलता जिसके थ्रू आप उसे स्ट्रेच कर पाते और थोड़ा, और आप अपना डायमीटर बढ़ा पाते। तो यहाँ पे आपका इनकम्प्लीट कार्टिलेजियस रिंग होने का रीजन यहाँ पे ये, सो दैट यू कैन एक्चुअली डायलेट द ट्राइकिया, यू कैन डायलेट द ब्रोंकाई एंड यू कैन इंक्रीज द डायमीटर एज पर द रिक्वायरमेंट। आप अपना डायमीटर यहाँ पे इंक्रीज कर सकते हो, और डायमीटर इंक्रीज करने का फायदा ये होता है ज्यादा एयर आपकी यहाँ पे अंदर जा सकती है और ज्यादा सीओ2 आप बाहर रिलीज कर सकते हो। तो प्लीज ये बात याद रखना, हैविंग इनकम्प्लीट कार्टिलेजियस रिंग हैज अ इवोल्यूशनरी एडवांटेज। एडवांटेज आपका यहाँ पे ये कि आप एक्चुअली में अपने लाइक वेसल, अपने ब्रोंकाई और ट्राइकिया को आप थोड़ा बड़ा कर सकते हो, यू कैन इंक्रीज देयर डायमीटर एंड दैट इज बीन डन, दैट इज ऑलवेज बीन डन। ठीक है, ये हमेशा आपका किया जाता है एज पर द रिक्वायरमेंट। और कई बार आपको मेडिकल असिस्टेंस की जरूरत लेनी पड़ती है, लाइक इनहेलर इन अ कंडीशन ऑफ योर अस्थमा टू हैव दिस डायलेशन हैपन। तो ये बात आप यहाँ पे याद रखना, सो प्लीज मेक श्योर यू रिमेंबर दिस थिंग। ठीक है, सो प्लीज अंडरस्टैंड द इवोल्यूशनरी एडवांटेज ऑफ हैविंग दिस। सो यू विल हैव अ ब्रोंकाई, ब्रोंकाई विल फर्दर गेट बाइफर्केटेड, ब्रोंकाई आपका फर्दर यहाँ पे बाइफर्केट करेगा, सो यू विल हैव अ प्राइमरी ब्रोंकाई, यू हैव अ सेकेंडरी ब्रोंकाई, सो अगेन ये आपको और बाइफर्केट करेगा, करता जाएगा। And then ultimately what will happen? Bronchi bifurcate करके आपको आएगा आपका bronchioles, so then it will form the bronchioles, so then you will have a small bronchioles getting formed. ठीक है, so then you will have the bronchioles. So bronchioles do not have a cartilaginous ring, only the bronchi have. Bronchioles के अंदर आपको cartilaginous ring नहीं मिलती, सिर्फ आपको bronchi में मिलती है, याद रखना। And then ultimately क्या होगा, आपका जो bronchioles होंगे आप यहाँ पे, they will ultimately form your alveolar sac. तो इनके एंड पे आपको मिलेगा देखने के लिए आपके यहाँ पे एक बड़ा सा सैक लाइक स्ट्रक्चर, इट लुक्स लाइक अ ग्रेप, एक सैक लाइक स्ट्रक्चर आपको मिलता है यहाँ पे विच लुक्स लाइक अ ग्रेप एंड दैट सैक लाइक स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज एल्वियोलर सैक, कॉल्ड एज एल्वियोलर सैक। अब ये ब्रोंकाई और ब्रोंकियोस के नाम होते हैं, दे हैव सेपरेट नेम्स फॉर देम, बट तुम उसे नहीं सीखोगे इस लेवल पे। इफ यू हैपन टू गेट इन टू दिस नीट प्रोग्राम, राइट, अगर तुम नीट की प्रिपरेशन करते हो फ्यूचर में, देन आप वो नाम को देखते हो, बट अभी आपको इतना रखना है, देन ब्रोंकियोस विल फॉर्म द एल्वियोलर सैक और उसमें आपके होते हैं एल्वियोलाय। ठीक है, नाउ सो ईच प्राइमरी ब्रोंकस एंटर इनसाइड द लंग्स, ब्रोंकस फर्दर डिवाइड्स इनटू सेकेंडरी टर्शियरी ब्रोंकाई एंड योर ब्रोंकियोल्स, ब्रोंकियोल्स गिव राइज़ टू न्यूमरस सैक लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड एल्वियोलाय। ब्रोंकियोल्स से अल्टीमेटली आपको फिर मिलेगा आपका एल्वियोलाय, पहले एल्वियोलर सैक मिलता है और फिर सैक के अंदर आपके कई सारे आपके होते हैं आपके एल्वियोलाय। सो यू कैन सी दिस थिंग, आप यहाँ पे देख सकते हो, कैन सी अ बंडल ऑफ एल्वियोलाय आपको यहाँ पे जो दिख रहे हैं, दैट इज माय एल्वियोलर सैक and they will have a large number of alveoli can be seen. Now, alveoli are very small, highly vascularized. So, yaad rakhna, alveoli jo hota hai, they have a very good supply of blood. They have a high blood supply. They have the high blood supply. So, please know this thing. They have a very good blood supply which can be seen towards the alveoli. So, that is one thing you have to know. Second thing, aapko yahan pe yaad rakhna ki aapke jo alveoli yahan pe hote hain, इनका नंबर कितना होगा। सो एल्वियोलाई का नंबर आपको मिल जाएगा अराउंड, लेट्स से अराउंड 300 मिलियन। सो नंबर ऑफ एल्वियोलाई आई गेट टू सी इन द लंग्स अराउंड लाइक 300 मिलियंस एल्वियोलाई आई गेट टू सी। सो 300 मिलियन एल्वियोलाइज आई विल बी ऑब्जर्विंग इनसाइड द लंग्स। ठीक है, दोनों लंग्स मिला के आपके इतने एल्वियोलाई आपके यहाँ पे होते हैं। नाउ लेट मी टेल यू वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट एल्वियोलाई, दैट इफ एट ऑल एल्वियोलाई गेट्स डैमेज, अगर किसी रीजन से अगर आपके एल्वियोलाई डैमेज होता है या उसकी डेथ हो जाती है, वो काम करना बंद कर देता है, देन आप उसे रिप्लेस नहीं कर सकते। एक बार आपका एल्वियोलाई गया, वो गया, और एल्वियोलाई बेटा आपकी ये मेन आपकी साइट है जहां पे आपका एक्सचेंज ऑफ गैसेस आपका होता है, सो दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एल्वियोलाई आर वेरी स्मॉल हाईली वास्कुलराइज्ड एयर सैक्स विद अ वेरी थिन इररेगुलर मेम्ब्रेन एंड अ रिच ब्लड सप्लाई, दे विल हैव अ वेरी गुड ब्लड सप्लाई एंड दे हैव अ थिन लेयर ऑफ कवरिंग। ओके, एल्वियोलाई आर द प्राइमरी साइट फॉर गैसेस एक्सचेंज, gaseous exchange takes place between the alveoli and the blood capillaries surrounding them. So ye aapke aapka gaseous exchange karne ke liye aapke yahan pe alveoli ek bada hi important role yahan pe play karega. Now as I've told you, assume that you have a condition. Now can you tell me a condition which can damage the lungs? Aisi kaun si habit ho sakti hai, aisi kaun si condition ho sakti hai jisme aapke lungs ka damage kiya ja sakta hai? Anyone? No one.
व्हाट हैज हैपेंड टू ऑल ऑफ यू? न्यू ईयर में आप लोगों को क्या हो गया है? दिस वन स्पेसिफिक हैबिट व्हिच कैन इज नोन टू डैमेज द लंग्स, दैट विल बी द स्मोकिंग, राइट? स्मोकिंग इज समथिंग व्हिच इज नोन टू डैमेज द लंग्स, राइट? अब होता क्या है कि अगर कोई लाइक इफ समवन इज गोइंग टू बी अ स्मोकर फॉर लार्ज नंबर ऑफ इयर्स, सो व्हाट कैन पोटेंशियली हैपन, आपके कुछ एलोलाई की डेथ हो सकती है. यू कैन हैव सम एलोलाई व्हिच कैन अल्टीमेटली डाई और कैन बिकम नॉन फंक्शनल. तो अज्यूम कर लो, लेट्स फॉर एग्जाम्पल लेट्स सी दैट कि आपके पास 300 मिलियन एलोलाइज है, उनमें से लेट्स से 10 मिलियन एलोलाई आपकी डेथ हो जाती है. यू हैव लेट्स से योर 10 मिलियन एलोलाई आर गोइंग टू डाई, इनकी हो जाती है आपके यहाँ पे डेथ, और आई कैन से दैट दे बिकम नॉन फंक्शनल. अगर ऐसा कुछ होता है तो याद रखना आप उन्हें रिप्लेस नहीं कर सकते. वंस दे आर गॉन, और अगर ऐसा होता है देन यू विल हैव अ कॉम्प्रोमाइज कैपेसिटी ऑफ द लंग्स. आपकी लंग्स की जो कैपेसिटी होती है लाइक एयर को अंदर लाने की बाहर रिलीज करने की, वो हो जाएगी आपकी कॉम्प्रोमाइज और उसे आप रिवर्स नहीं कर सकते. सो दैट इज वाई इट इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट टू हैव अ good amount of like you have to ensure that your lungs are always healthy and you should avoid any kind of habit which can have an impact on the lung. Because agar aisa koi kar raha hai, then you will have that lungs will get affected and in that case you will find you will have a compromised lungs capacity which by no means is going to be useful for you because ye aapke liye harmful hi hota hai kyunki agar lungs aapke kaam nahi kare then you will also have impact on the brain as well, you will also have impact on the other parts of the body as well because aapka oxygen supply aapka wahan pe compromise ho jayega. तो ये बात आपको यहाँ पे याद रखनी है. सो दिस शुड बी क्लियर टू ऑल ऑफ यू, दैट इज माय एलोलाय नोन फॉर द एक्सचेंज ऑफ गैसेस, दैट इज व्हाट माय एलोलाय इज नोन फॉर. ठीक है, आई विल जस्ट ट्राई टू गिव यू वन एग्जांपल ओवर हियर, इसको आप इग्नोर कर सकते हो. मेक्स ऑफ ब्रीदिंग, यू कैन हैव अ लुक एट दैट लेटर. लेट मी शो यू समथिंग ओवर हियर. सी, लेट मी ड्रॉ वन एलोलाय एंड लेट मी ट्राई टू टेल यू वन थिंग. सो अज्यूम दैट दिस इज माय एलोलाय, एक सिंगल एलोलाय बना के आपको बता रहा हूँ. सो दिस इज माय alveoli. तो इसके आसपास आपको मिलते हैं आपके बहुत सारी ब्लड कैपिलरीज. सो यू विल हैव द ब्लड कैपिलरीज ओवर हियर. सो लेट मी मेक वन ब्लड कैपिलरीज. ओके, सो दिस इज माय ब्लड कैपिलरी. Now this blood capillaries over here, what they are known for, like what they are actually going to be doing over here. So blood capillaries का यहाँ पे काम याद रखिए हमेशा आप अपना यहाँ पे कि आपका जो ऑक्सीजन यहाँ पे होगा, the oxygen you have in the alveoli, जो ऑक्सीजन आपको यहाँ पे alveoli के अंदर मिलता है, that will get inside the blood capillary. ठीक है, आपका ऑक्सीजन आपका जो alveoli के अंदर आपका ब्लड कैपिलरी के अंदर आएगा, ब्लड कैपिलरी में आपके होंगे यहाँ पे होंगे आरबीसी. ब्लड कैपिलरी के अंदर आपके यहाँ पे आरबीसी आपके खड़े रहते हैं. सो ऑक्सीजन विल गेट इन साइड द ब्लड कैपिलरी एंड आरबीसी उन्हें ट्रांसपोर्ट करेगा थ्रू आउट द बॉडी. एंड उसी ब्लड कैपिलरी में से क्या होगा कि आपका जो CO2 होता है, द CO2 यू हैव इन द ब्लड कैपिलरी कैन बी थ्रोन इनटू द एलोलाय, कैन बी थ्रोन इनटू द एलोलाय. तो यहाँ पे आपका जो CO2 यहाँ पे होगा उसको आप लेके आते हो आपके एलोलाय के अंदर. तो ये होता है आपके यहाँ पे एक्सचेंज ऑफ गैसेस. और प्लीज याद रखना ये एक्सचेंज ऑफ गैसेस करने के लिए आपका ब्लड आपके यहाँ पे प्ले कर रहा है रोल अलोंग विद एलोलाय एंड ब्लड के अंदर यू विल हैव द आरबीसी. ये बात आपने भूलनी नहीं है दैट यू हैव अ चंक ऑफ आरबीसी ओवर हियर. You have a chunk of RBC over here, and this chunk of RBC are the one which plays a role in my blood supply, which plays a role in my blood. So assume that these are my RBC. ठीक है, तो ये बात आप याद रखना. इनके वजह से आपका ब्लड सप्लाई, इनके थ्रू आप एक्सचेंज ऑफ गैसेस आप कर सकते हो. इतने एक और चीज आप याद रखना यहाँ पे, दैट 97% ऑफ ऑक्सीजन, 97% ऑफ ऑक्सीजन इज गेटिंग ट्रांसपोर्टेड बाय आरबीसी. इतना अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन आपका ट्रांसपोर्ट किया जाता है वाया द आरबीसी. रिमेनिंग 3% इज गेटिंग ट्रांसपोर्टेड वाया योर ब्लड प्लाज्मा. बाकी 3% आपका ब्लड प्लाज्मा के थ्रू आपका ट्रांसपोर्ट किया जाएगा. ठीक है, तो ये एक बात है जो आपको यहाँ पे याद रखनी है. दिस इज वन थिंग यू ऑल हैव टू रिमेंबर, राइट? सो दिस इज वेयर द एक्सचेंज ऑफ गैसेस हैपन. और याद रखना दिस इज द एक्सचेंज पार्ट, इसलिए हम हमारे एलोलाय को बोलते हैं एज एक्सचेंज पार्ट. सो दिस इज माय एलोलाय and this has been called as your exchange part. This is the exchange part, right? अगर आपके alveoli के अंदर कोई भी डैमेज होता है then ये आपका हो नहीं सकता exchange of gases and that is a concern. अगर I'll give you one example over here, pneumonia आपने बीमारी सुनी होगी, obviously you must have heard of pneumonia.
सो निमोनिया के अंदर क्या होता है, आपके एल्वेओलाई के अंदर पानी जमा हो जाता है, आपके एल्वेओलाई के अंदर यू विल हैव एक्युमुलेशन ऑफ वाटर, एंड बिकॉज ऑफ द एक्युमुलेशन ऑफ वाटर व्हाट इज हैपनिंग, द एक्सचेंज ऑफ गैसेस गेट अफेक्टेड. सो दैट इज व्हेन यू विल हैव अ ब्रेथलेसनेस. दैट्स व्हाई द पीपल सफरिंग विद निमोनिया विल हैव अ सेंस ऑफ ब्रेथलेसनेस, बिकॉज योर एरिया ऑफ एल्वेओलाई गेट्स ऑक्यूपाइड बाय वाटर एंड म्यूकस, एंड बिकॉज ऑफ दैट व्हाट विल हैपन, यू विल हैव अ डिस्ट्रप्शन इन टर्म्स ऑफ एक्सचेंज ऑफ गैसेस, एंड दैट इज व्हाट यू फाइंड हैपनिंग इन टर्म्स ऑफ द लाइक निमोनिया. सो कई सारी चीजें आप सीखोगे यहाँ पे, देखोगे विद द कोर्स ऑफ टाइम इन टर्म्स ऑफ दिस. सो दैट इज समथिंग वी हैव डन. वी वोंट बी एबल टू गो बियॉन्ड दैट. वी हैव टू वी वर सपोज टू डू ऑल्सो वन मोर थिंग, मैगेज ऑफ ब्रीदिंग, बट फिलहाल हम इसे यहाँ तक ही रखते हैं. वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट इज माय इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन, दैट इज समथिंग वी हैव टू सी. मैं आपके साथ ये स्लाइड शेयर करूंगा, बट वी विल हैव टू हैव लुक एट दैट लेटर कि आपका ब्रीदिंग एक्चुअली में हो क्या रहा है. सो आज की क्लास में फिलहाल के लिए हमने यहाँ पे कवर किया है, दैट इज एक्चुअली गोइंग टू बी द लंग्स. सो राइट फ्रॉम pretty track towards your lungs, what are the things I'll get to see, we have seen that. I'll just give you a quick recap. Alveoli kya hota hai, humne yahan pe dekh liya. Number of alveoli kitne hote hain, humne yahan pe dekh liya. You have a bronchi, bronchioles, and then you have the alveoli. Bronchi and bronchioles will have the cartilaginous ring. Please remember this thing, that these rings are going to protect the bronchi and bronchioles from collapsing, right? Along with the trachea. So these are my incomplete cartilaginous ring. Okay, then you will be having your larynx, which is your sound box. यू विल हैव अ ग्लॉटिस ओवर देयर, और ग्लॉटिस को कवर करता है आपके यहाँ पे एपिग्लॉटिस, विच एंश्योर्स दैट कि आपका खाना अंदर ना आ जाए लैरिंग्स के अंदर. लैरिंग्स में आएगा खाना, वहां से आ गया वो ट्राइकिया के अंदर. इट शुडंट हैपन, एंड दैट इज डन विद हेल्प ऑफ माय ग्लॉटिस. देन यू हैव द ट्राइकिया, वी हैव सीन दैट विंड पाइप. अलॉन्ग विद दैट यू हैव सीन द फेरिंग्स. फेरिंग्स इज गोइंग टू बी कॉमन फॉर माय बोथ फूड एंड एयर, दैट हैज टू बी कॉमन फॉर बोथ ऑफ देम. एंड देन वी हैव सीन द कंप्लीट पैसेज ऑफ एयर, हाउ फ्रॉम एयर आपका बाहर से लेके आपके एल्वियोलाई तक किस पाथवे से आ रहा है, वी हैव सीन दैट थिंग. Right, we have also seen the conducting part and the exchange part. We have discussed the lungs. Please, yaad rakhna, you have something like my cardiac notch where the heart has been kept, and that is the reason you get to see that your left lung is going to be slightly smaller than the right lung. Your lungs itself are getting the protection from the rib cage. So, rib cage, the complete rib cage, the ribs, and the sternum is going to protect the lungs. So, that's also one thing you have to know. Lungs will have a double membrane covering. Ye baat yaad rakhna. And these are the things we have already discussed. So that is what we have done in today's class. This is what we have seen in the today's class. And next time when we'll catch up, we'll try to complete the, we'll complete the mechanism of breathing, and then we'll move on to something else. So I'm not pushing into the mechanism of breathing right now. And yeah, we'll do it in the next class. Okay. Now, if you have any kind of question, and along with that, please remember a couple of more things which I've discussed about the role of like nebulizer or inhalers in your lungs. You can actually dilate them so that you can have an inflow of air, or isliye you will have an incomplete cartilaginous ring. Along with that, I've also discussed something in terms of the alveoli. If alveoli gets damaged, then you cannot find them getting replaced. Once they're gone, they're gone. You will have a compromised lung system. And the third thing was something in terms of the pneumonia. Maine bola tha ki arena pneumonia mein itna attack lena, you will have an accumulation of fluid inside the alveoli, which ultimately is going to affect the exchange of gases. Okay, so these are the few things we have seen. Now, if you have any kind of question, then please go ahead and ask your questions. If you have any kind of questions right now, then please apne questions aap yahan pe pooch sakte ho, and please get them resolved over here. All right, no questions from